अस्सलाम वालेकुम जी। अज आलू की टिक्की तैयार करके दिखाएंगे अलग किस्म की। आपने आलू की कटिंग ऐसे करनी। 1.5 कप सूजी का लिया, 2 अंडे लिए, मसाले लिए। मसाले जोन से मैं डालूंगा आपके सामने डालूंगा, आपको बताऊंगा भी कौन कौन से मसाले आपने इस्तेमाल करने हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कढ़ाई मेरी गर्म हो चुकी। आपने 1 चम्मच घी का डालना। सबसे पहले 1 चमचा घी का इस्तेमाल करना आपने। घी मेरा गर्म हो चुका। अब मसाले डालने लगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, दड़ा मिर्च आधा चम्मच, सुरख मिर्च थोड़ी सी आपने इस्तेमाल करनी, सूखा हुआ धनिया 1 चम्मच, जीरा 1 चम्मच, हरी मिर्च आपने डालनी। हरी मिर्च भी इस्तेमाल करनी, बताया आपको बताएंगे कैसे कैसे इस्तेमाल करनी। मेथी थोड़ी सी आपने डालनी खुशबू के लिए। मसाले को फ्राई करना हल्का सा। जब आपने मसाले डालने आपने हल्का सा पानी ज़रूर लगाना है। मसाला मेरा रेडी हो चुका। अब इसमें 1.5 कप पानी का शामिल करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पानी मेरा पक चुका है। अब इसके अंदर सूजी डालेंगे। सूजी आपने शामिल करनी आहिस्ता आहिस्ता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता डालनी, आहिस्ता आहिस्ता मिक्स भी करनी आपने। ये टिक्की तैयार होगी, बहुत मज़ेदार इंशाल्लाह होगी। तो घर में ट्राई करें, बच्चों को भी बना के दें, आप भी खाएं। माशाल्लाह देखें। अब इसको 5 मिनट के लिए रख देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी अंडे भी शामिल होंगे इसमें। आपने 2 अदद अंडे इस्तेमाल करने। गरम मसाला आपने अंडे में शामिल कर देना। जब अंडे को मिक्स करना आपने गरम मसाला डालना। आपने हल्का सा नमक भी डाल लेना, हल्की सी दड़ा मिर्च भी, ज़्यादा नहीं, बकाया अपने हिसाब से भी आपने डालनी जितनी। इसके अंदर वो अंडे का पेस्ट बनाया हुआ वो आपने शामिल कर देना। 2 अदद अंडे शामिल करने आपने। फिर आपने अच्छे तरीके से इसको मिक्स करना वो अंडे को। अब इसके अंदर शामिल करेंगे ये आलू काट कर रखे हुए थे। ये देखिए माशाल्लाह आपने ऐसे कटिंग करनी है आपने आलू की। दो अदद आपने आलू इस्तेमाल करने। मैं भूल गया था बताने के लिए आपको। 2 अदद अंडे इस्तेमाल करने हैं, आलू भी तो अंडे भी। धनिया भी लगाएंगे। मसाले जो उनसे वो मैंने उसमें डाल चुका हूँ। अब इसको मिक्स करेंगे। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, आप चाहें प्याज इस्तेमाल कर लें, आप चाहें ना करें, क्योंकि मैं थोड़ा सा प्याज इस्तेमाल करने लगा हूँ। यकीन करें ये घर में तैयार करेंगे ना तो मज़ा आएगा खाने के लिए। आपने आधी चमच ये डाल देना, सिर्फ आधी चमची इसका। माशाल्लाह थोड़ा अपना आधा चमच डाल देना आपने। अच्छे तरीके से आपने मिक्स करना। माशाल्लाह यकीन करें इसको 10 मिनट के लिए ऐसे रख देंगे। 10 मिनट हो चुके। अब आपने हाथों में ऐसे तेल लगाना है। ऐसे ऑयल लगा रहे हैं, कोई भी आप चीज़ लगा रहे हैं, ऐसे आपने थोड़ा सा लेना है। आपने ऐसे टिक्की तैयार करनी माशाल्लाह। ऐसे ऐसे टिक्की आपने तैयार करनी। टिक्की तैयार करके प्लेट में रखनी है ऐसे। माशाल्लाह टिक्कियाँ मेरियाँ तैयार हो चुकी हैं। ये देखें, आपने ऐसे टिक्कियाँ तैयार कर लेंगे। बकाया आप टिक्कियाँ भी तैयार कर सकेंगे। बकाया आपको और एक चीज़ मैं तैयार करके दिखा देता हूँ, वो आप चाहें वो भी तैयार हो सकेगी।
ऐसे आप कबाब भी तैयार कर सकेंगे। ऐसे माशाल्लाह मेरी टिक्कियाँ भी तैयार हो चुकी, बकाया ये भी मेरे रोल भी तैयार हो चुके हैं। बच्चे जैसे चाहें बच्चे खा सकेंगे। जो माशाल्लाह मेरा घी गर्म हो चुका है, अब टिक्की शामिल करेंगे। माशाल्लाह यकीन करें, आप खाएंगे तो याद रखेंगे। देखें टिक्की का लुक देखें माशाल्लाह। जब भी तैयार करनी घर में ऐसी चीज़ें डाल के तैयार करनी। माशाल्लाह माशाल्लाह देखें, इसका लुक देखें। माशाल्लाह टिक्कियों का लुक देखें, मज़ा भी आएगा खाने के लिए। देखें अब ये भी आपको फ्राई करके दिखाएंगे। ये देखें माशाल्लाह, इसका भी टेस्ट बड़ा ज़बरदस्त होगा। अभी ट्राई करें अभी। आपको चेक भी कराएंगे कैसे तैयार हुए हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह देखें, इसकी लुक देखें कैसे तैयार हुए हैं। ये टिक्कियाँ भी तैयार हो गई माशाल्लाह। ये देखें, बच्चे खाएंगे क्यों ना, बच्चे याद करेंगे। देखें माशाल्लाह, इसको आपको तोड़ कर भी दिखाऊंगा। ये माशाल्लाह माशाल्लाह देखें, इसकी लुक देखें। अब ये केचप के साथ भी इंसान खाएगा तो मज़ा आएगा। ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह। मेरा चैनल अशरफ हाशमी के नाम से सब्सक्राइब भी किया करें। यूट्यूब पे भी, टिकटॉक पे भी, फेसबुक पे भी अशरफ हाशमी के नाम से मेरी वीडियो मुकम्मल देखा करें। इसकी भी सूरत हाल ये देखें, इसकी भी लुक देखें। देखें माशाल्लाह, मज़ा आएगा खाने के लिए। बच्चों को खिलाएं, आप भी खाएं, घर में ट्राई करें। अभी से ट्राई करनी शुरू कर दें आप। बकाया अशरफ हाशमी के नाम से सब्सक्राइब भी किया करें, आगे भी शेयर किया करें। मेरा चैनल यूट्यूब पे भी है, टिकटॉक पे भी है। अल्लाह हाफ़िज़।